माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। ज़रा इस बच्ची को देखिए, जब इसके बाबा जान इससे सवाल करते हैं तो कितने बेहतरीन अंदाज में ये बच्ची जवाब देती है। ये होता है इल्म सिखाने का तरीका। ज़रा आप इस वीडियो को देखिए तो एक बार। पहला पैगंबर कौन आया दुनिया में? पहला पैगंबर था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हाँ। पहली खातून कौन आई दुनिया में? हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम। हाँ। जो हमारा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका नाम क्या था? पैगंबर उसी का। आपने मुझे सीधा नाम ही पहचान दिया तो फिर मैंने कैसे बोला? अच्छा बोलो, हमारे पैगंबर की पहली बीवी का नाम बताओ। पहली खदीजा। खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा। और जो सबसे छोटी बीवी थी उसका नाम बताओ। आयशा। उसका रदी अल्लाह ताला अन्हा बताओ ना। क्या रज़ी करते? अल्लाह अन्हा। हाँ। अगर पानी पीना है दुआ कौन सा मांगना है? दुआ नहीं मांगनी, दुआ पढ़नी है। पढ़नी है। वो दुआ कौन सा दुआ है? वो अल्हम्दुलिल्लाह सक़ाना अज़बन फुरातन बिरहमतिही।